नमस्ते दोस्तों। जैसे आप सोचते हैं कि मैं बोल रहा हूँ उससे क्या होता है। मैं किसी के साथ बोल रहा हूँ तो आदमी ज़ोर ज़ोर से बोलता है, लेकिन इस कोरोना पैंडमिक माहौल में ध्यान रखिएगा, कोई भी व्यक्ति वो एसिम्प्टोमेटिक भी अगर है तो ही कैन बी अ कैरियर। अब जब वो बोलता है तो ये वायरस के अलग नाना प्रकार के ड्रॉपलेट्स निकलते हैं और आपके हवा में फैल जाते हैं एरोसॉल के रूप में, कॉन्टैक्ट के रूप में, और एयर जनरेटेड एक माहौल बनाते हैं। इसमें अगर आप सांस लेते हैं तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है, आपके फेफड़े संक्रमित हो सकते हैं। अतः सावधान, कोई भी आदमी जो जुकाम खांसी करता है उससे बच के रहिएगा, और कोई जो व्यक्ति विशेष है जो ज़ोर से बोलता है ध्यान रखें, उसको मास्क पहले पहनाएं फिर बात करें।